गाइस वेलकम बैक टू अदर व्लॉग। और आज का व्लॉग हमारा गाड़ी से ही शुरू हो रहा है, पर आज का व्लॉग काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज हम दोनों जा रहे हैं अपनी गाड़ी में जो हमने हूटर लगवाया था उसका रिएक्शन लेने पब्लिक में। तो गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो रही है भाई, भाव कर रही है गाड़ी बहुत गंदी। बाकी मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, मैंने अभी गाड़ी में रिसेंट एक काम करवाया तो अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ। भाई साहब ये देखो, ये काम कराया ना प्रदेश अध्यक्ष द जर्नलिस्ट एसोसिएशन। तो ये पापा है ना प्रदेश अध्यक्ष, बताया था आपको। तो इसकी ये प्लेट लग गई। बाकी भाई ये देखो नेता वाली फील आ रखी है पूरी गाड़ी में। तो कैसा है, गर्मी में मर रही है क्या? हाँ गर्मी होने चले फिर है ना, चलो भाई चलते हैं। पता है हमारे उसमें ना वो नहीं है, क्या कहते हैं जो पिछली बार गाड़ी में नहीं था वो जिस माइक वाला वो दूसरा वाला हूटर था वो निकाल के रख रखा है। वो बहुत काम करे भाई उससे। तो हमने चल भाई कर दिए गाइस अपनी। देखो कोल्ड स्टार्ट हो चुकी है गाड़ी, आगे लिखा बोलेरो नियो। स्पीडोमीटर केड़ा लगता है भाई साहब इसका मेरे को? सही आ रहा ना, तगड़ा सिस्टम हो रहा है ना। लोग भाई मुड़ मुड़ के देखने लग रहे हैं गाइस, सच बता रहा हूँ मैं आपको। लोग ऐसे देखने लग रहे हैं, पता नहीं क्या हो गया। तो गाइस अभी थोड़े भीड़ भिड़ाके वाले, मतलब जहाँ पे भीड़ होगी ना उस इलाके में जाने लग रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे देखो अभी तो सामने देखो यार, एक बार रोड है यहाँ पे है ना, तो यहाँ पे तो इतने मजे आने नहीं वाले। तो थोड़े भीड़ वाले इलाके में चलते हैं, वहाँ पे भाई सब रिएक्शन कैच करेंगे। वहाँ की एक बार बजाते हैं। मतलब भाई लोग ना मुड़ मुड़ के देखते हैं कि भाई क्या एकदम काली गाड़ी ना भाई दूर से चमकती है ना। तो गाइस अभी देखो हम ना एक यूनिवर्सिटी के बाहर पहुंचने वाले हैं जस्ट। तो यहाँ पे देखो सामने लोग खड़े, भाई सामने करके यहाँ दिखा दे देखा भाई लोग मुड़ मुड़ देखने लग रहे भाई। अब सेट कर दे कैमरा। लोग रिएक्शन चेक करो भाई। रिएक्शन देख रही भाई तो लोगों के लिटरली। अब घुस गए भाई भीड़ उड़ा के वाले इलाके में है ना, इस साइड देख लोग भाई मुड़ मुड़ के देखने लग रहे हैं। क्या जाने लग रहा है ये। हमने तो जाम ही खुलवा दिया यार, वीआईपी हो गए भाई हम तो। लाइन से सब देखने लग रहे थे इस साइड। थोड़ा आगे चलते हैं, यहाँ हो जाते हैं। भाई वो आंटी रोड क्रॉस करने लग रही थी, उसने एकदम से ना क्या कहते हैं बालक अपने पीछे हटा लिए। इनको भाई रहने दो। घरों चक लेने मिलो अख लाल रखी पाड़े अख लेने फिर
होने लग रहा है यार। भाई मार्केट में घुसा था अभी सोना की, वो भाई मैंने वहाँ पे हूटर बजा, लोग मुड़ मुड़ के देखने लग रहे। वहाँ पे लाइन से दुकान थी, सब लोग मुड़ मुड़ के देखने लग रहे। भाई पता नहीं क्या हो गया यार, बेकार में हूटर लग रहे हैं। एक नंबर के बढ़िया। एक चीज है यार, मैं सोच रहा हूँ कि इस गाड़ी का कुछ ना कुछ नाम रख देते हैं, है ना। लोग मतलब रखने लग रहे तो हमें भी रखना चाहिए यार। क्या नाम रखे है ना? भाई एक अभी वहाँ पर पीछे ना गाड़ी में एक लड़की जाने लग रही थी, वो ऐसे उठा के नजरें देखने लग रही थी मेरी तरफ। भाई क्या करने लग रहा बंदा। तो भाई तेरे को कैसा फील हो रहा है? अरे मुझे अरे हमारे साथ रहेगी तो ऐसी VIP वाली फील लेगी। तो भाई बहुत मजा आ रहा है यार, हकीकत में। मतलब देखो भाई, हूटर का यूज मैं करता हूँ, इतना नहीं करता, आज कुछ ज्यादा ही करने लग रहा हूँ। अरे पुलिस की कोई दिक्कत हुई तो पापा जिंदाबाद। कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। सिस्टम है भाई अपना तो नहीं है। हूटर बजाते रहे, ऐसे डोलते रहे भाई, ऐसी है। अब वो आएगी ना GD गोइंगा की यूनिवर्सिटी आने वाली है गाइस, आ लेंगे भाई। क्या डायरेक्शन, बस यार बच्चे बाहर मिलने चाहिए उस टाइम, ये हो जाना भाई कसम से। KR मंगलम में थे, KR मंगलम भाई बहुत सारे बच्चे थे भाई सही में। सीन कर दिया भाई यार। इस यूनिवर्सिटी के बाहर बच्चे थे पर कम थे। KR के आगे भाई बहुत सारे बच्चे थे। दोबारा लेके चले KR मंगलम वापस से। चलो भाई फिर मजा करते हैं तो भाई। पता है मेरे दोस्त खड़े होंगे तो जैसे मैंने वीडियो मतलब मैं वीडियो बना ही रहा था उस टाइम, मेरे दोस्त का फोन आया ना, भाई स्कूटर को बंद कर ले। मैंने भाई ये बंद नहीं होएगा, ये बंद हो ही नहीं सकता यार, इसे बंद कर देंगे तो बस हो गया काम मेरा अपना। नाइस भाई, नाइस। आ रहे मजे तो आ रहे हैं, मजे तो बहुत ज्यादा आ रहे हैं। तो वापस से KR मंगलम की साइड ले फिर एक बार। यार फिर लोग सोचेंगे कि यार ये बार शादी को ऑर्डर करने के लिए आ रखा है ना। एक काम करेंगे, वापस से ना यूटर्न करके फिर से ले आएंगे ना वहाँ पे। तो लो भाई फिर से मोड़ दी गाइस हमने यूनिवर्सिटी की तरफ से गाड़ी। भाई साहब किल कर दिया उस साइड, दिखाओ भाई हम। सारी लड़कियां भाई मुड़ मुड़ के देखने लग रही थी भाई। ये वाला बढ़िया था भाई, हकीकत में इसमें आया मजा आया। अब उस साइड चलेंगे, दूसरी साइड वापस नहीं जा रहे थे। तो किस साइड करो फिर? एक काम करते हैं भाई, रॉन्ग साइड ले लेते हैं, छोड़ दे की जाएगी। ले भाई कुछ कहेगा अरे गुड़गांव अपना है भाई, गुड़गांव तो अपना कहेगा कौन ये बता। ले भाई जला दी पार्किंग और चल लेते सिस्टम। लोग सोच रहे भाई अब ये जाती हाथ से ज्यादा परेशान करने लग रहा है, हम लोग ये सोचेंगे। दीदी फोन पे लग रहा है, दीदी की एक नजर इस साइड। सामने दिखाओ भाई, सामने दिखाओ। यार ये गलत सीन कर रहा भाई ये बंदा हकीकत में। रिएक्शन चेक करो गाइस, रिएक्शन चेक करो भाई। ये आ रहे मुझे तो भाई कसम।
ओ यार यूनिवर्सिटी के बाहर तो भाई लोग दिखते हैं ना तो उसमें आते हैं भाई मुझे। ओहो तो देख भाई अपना तुम ये तेल वेल फूकते रहना ऐसी रिएक्शन लेने के लिए। ओ यार देखो लोगों में परेशान नहीं कर रहा हूँ, कोई ये मत कहना भाई मेरे से कमेंट में कि यार तुम लोगों को परेशान करना, मैं परेशान नहीं कर रहा, ये मैं आप लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए कर रहा हूँ, एंटरटेन कर रहा हूँ यार। बस लोगों का रिएक्शन लेना है, लोगों का थोड़ा अपनी तरफ से मतलब जो भी वो काम कर रहे थे वहाँ से थोड़ा फोकस हटवा के थोड़ा अपनी तरफ खींच ले आए भाई। और कुछ नहीं यार, ज़्यादा कुछ नहीं चाहे भाई हम लोग, अटेंशन सीकर है भाई हम ऐसे ही अपना भाई। कितना तेल फूकने लग रहा हूँ यार मैं। डीजल के प्राइस इतने ज़्यादा लग रहे हैं, मतलब इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं पर गाइस अपना तो नहीं है यार, ये पैसा बहुत ज़्यादा है तो इस वजह से बाकी यहाँ लेते रिएक्शन है भाई। सिर शूट एट साइट दा आर्डर नहीं आऊं टप के लाहौर दा बार्डर नहीं तेरे पाइयां मुरे अणु जिवें गाडर नहीं कोई शक्रता ना ਐਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦੇ ਲੋਕੀ ਨਾਰ ਜੱਟ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਐ ਜਦ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੇ ਉਹ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਹੱਟ ਬਣਾਉਂਦੀ ਐ ਰੱਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਬਾਲਾ ਤੈਨੂੰ भाई लोग हकीकत में मुड़ के देखते हैं गाइस। वैसे मैं इसी को प्रमोट नहीं कर रहा कि आप हीटर लगवाओ अपनी गाड़ी में, इलीगल है चीजें मत लगवाना। छह लंबा फर्रा हाथ में आया पुलिस वालों की तरफ से, छह लंबा पता कितना लंबा होता है वो फर्रा, इतना लंबा फर्रा हाथ में आया मतलब गलती से नहीं मजे के लिए। हमें यार पैसा ज्यादा है ना, सोचते चलान में देते ऐसे तेल फूकते होते, ज्यादा पैसा है क्या करें यार। ਚਾਚੇ ਚ ਨਾਮ ਜਿਵੇਂ ਟਰੈਂਡ ਨਹੀਂ ਫੇਰੀ ਰੱਖੇ ਕਰਕੇ ਗੋਡੇ ਤੇ ਬੈਂਡ ਨਹੀਂ ਚੱਕਣੇ ਲੱਗੇ ਨਾ ਪੱਟੂ ਲਾਉਂਦਾ ਬੈਂਡ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੀਆਂ ਤੋਂ ਕੱਪੜੂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਰੈਂਡ ਨਹੀਂ ਚਾਚੇ ਚ ਨਾਮ ਜਿਵੇਂ ਟਰੈਂਡ ਨਹੀਂ आज मैं गाइस इतनी अच्छी लग रही थी लेकिन ये ਚੱਕਣੇ ਲੱਗੇ ਨਾ ये भाई झूठ बोल जिस रहे टाइम ये अच्छा लगता है ना उस टाइम ये अपनी 100 फोटोज दिलवाता है मेरे से, और मैं लेती हूँ कुछ लेकिन इसमें नहीं लेती। हट गया भाई साहब ले भाई सिस्टम। ये देखो यहाँ नहीं ब्रेक मार ली। नाइस नाइस भाई नाइस। तो भाई अब सोसाइटी के पास आ गए, ठीक है तो देखते क्या कुछ सीन रहेगा। देखो यार ये देखते लड़की पलटती है नहीं, देखा भाई पलट के तो देख लिया। अबे हल्का तो देखा तूने, तू नोटिस ही क्या करती है भाई, तू पागल है हकीकत में पागल। साइड आए साइड आए अब कर हाँ साइड आए अंदर तक लेके चल रहा है ना। नहीं अंदर तक क्या यार, अब दोपहर में तो खैर लोग निकलते नहीं है नीचे, अभी तो फिलहाल गाड़ी लगा रहा हूँ यार मैं। तो गाइस अभी सोसाइटी में आ गए और घर जाने लग रहे। सोसाइटी का भी देखना चाहिए था ना यार इतने लोग नहीं थे, मैंने सोचा भाई थोड़े बहुत लोग होंगे नीचे क्योंकि इस समय बच्चों के आने का टाइम होता है तो उनके पेरेंट्स को लेने के लिए आ रखे होते टाइम क्या हो रहा है नहीं थे, पता नहीं टाइम क्या होने लग रहा है। साढ़े बजे की तो छुट्टी हो जाती है ना। बाकी क्या था सीन बेस्ट वो और केआर यूनिवर्सिटी मंगलम वाला तो और एक जो लास्ट फ्लाईओवर के नीचे है भाई वो भी बहुत तगड़ा था। सब देख रहे थे। तो गाइस अभी फाइनली मैं घर पे पहुंच चुका हूँ और डैडी थोड़े गुस्से में आ रहे हैं, गुस्से में रहते हैं यार, इनका ऐसी है। अपना भी ऐसी है ना तो इनका भी भाई ऐसी है, गुस्से में आते रहते हैं ये भी। बाकी मज़ा आ गया भाई सही में यार आज तो है ना। बाकी अगर आप चाहते हैं ना भाई कि सेकंड पार्ट है इस रिएक्शन का, आपकी बार भाई देखो थोड़े भीड़ भिड़ा का और ज़्यादा जो इसमें भीड़ हो ना ऐसे इलाके में जाऊँगा जैसे बाजार। अभी यार मैं बाजार जा नहीं पाया कि दोपहरी का टाइम था भाई और डैडी को भी कहीं गाड़ी लेके जाना था, मैं वैसे ही उन्हें लेट कर चुका हूँ तो इस वजह से बाजार में जा नहीं पाया। नेक्स्ट पार्ट में भाई बिल्कुल भीड़ वाले इलाके में जाकर आपको रिएक्शन दूंगा। बाकी आज के लिए इतना ही। अगर आप चाहते हो ना सेकंड पार्ट आए तो कमेंट में ज़रूर बताना। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कमेंट शेयर करना और चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना। जल्दी मिलते हैं एक और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।